कितना अधूरा लगता है जब बादल हो और बारिश ना हो, जब जिंदगी हो और प्यार ना हो, आंखें हो पर ख्वाब ना हो, जब खड़ा हो और जुगाड़ ना हो। हेलो दोस्तों, आपका बंदर लौंडा फिर से हाजिर है जीबी रोड की गालियों में। डे 3 चल रही है और अब तो जीबी रोड की लड़कियां भी मुझे पहचानने लगी हैं। ओए बंदर जी, रोज रोज आते हो क्या? आजकल आपको प्यार ढूंढने की बजाय कंटेंट ढूंढने की बीमारी लग गई है। भाभी जी, प्यार अगर मिल जाए तो वो भी कंटेंट बन जाता है और कंटेंट अगर वायरल हो जाए तो वो भी प्यार ही लगता है। दोनों चल रहे हैं, दोनों।